इम्यूनिटी अर्थात शारीरिक रोग प्रतिरोधक क्षमता। इसका कम होना हमारे जीवन के लिए अच्छा संकेत नहीं है। कम इम्यूनिटी होने से बीमारी होने का खतरा बढ़ सकता है। ज्यादातर बीमारियों की मुख्य वजह ही लो इम्यूनिटी होती है। फ्लू, कोल्ड, फीवर तथा वायरल आदि बीमारियों के अटैक में हाई इम्यूनिटी वाले लोग कम प्रभावित होते हैं। हमारे फास्ट शहरी रहन सहन, लाइफस्टाइल एवं खान पान की वजह से देश की 77% आबादी, जिसमें 80% की उम्र तो 30 से 45 वर्ष की है, लो इम्यूनिटी का शिकार हैं। अगर आप भी स्वस्थ और निरोगी रहना चाहते हैं, हाई इम्यूनिटी बनाए रखना चाहते हैं, बीमारी की अवस्था में फास्ट हीलिंग या रिकवरी चाहते हैं, सर्दी, खांसी, फीवर, फ्लू और लंग्स एवं लिवर की बीमारियों से बचना चाहते हैं, तो आज से ही इस्तेमाल करना शुरू करें वेलमार्ट्स आरोग्य लाइफ का इम्यूनो फर्स्ट कैप्सूल एवं सिरप। सुबह शाम दिन में 2 बार, जिसमें है गिलोय, आंवला, अश्वगंधा, यष्टि मधु, तुलसी बीज, नीम बीज, मेथी बीज, सौंठ, पीपली, कुरमुरा, लौंगा, काली मिर्च आदि अनेक जड़ी बूटियां। लाभ, ऑर्डर एवं डीलरशिप हेतु संपर्क करें